बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। मेरी दुआ है कि आप सब हमेशा खुश रहें, आबाद रहें, आमीन। आज हम बना रहे हैं बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनने वाली चिकन कढ़ाई। चिकन कढ़ाई के लिए हम लेंगे 1 किलो चिकन को हमने नमक और सिरके के पानी में भिगो के 20 से 25 मिनट के लिए रख दिया था ताकि चिकन अच्छी तरीके से साफ़ हो जाए। आधा किलो टमाटर लेंगे, उसको इस तरह से दरमियान से काट लेंगे और जब हम चिकन में टमाटर डालेंगे हम इसका छिलका हटाएंगे जब टमाटर नरम हो जाएंगे। मसालों में हम लेंगे 2 टेबल स्पून रेड चिली पाउडर यानी लाल मिर्चों का पाउडर, 1 टेबल स्पून पिसा हुआ गरम मसाला, 1 टीस्पून कुटी हुई काली मिर्चें, नमक हस्बे ज़रूरत, 8 से 10 अदद बड़ी वाली हरी मिर्चें लेंगे, जिंजर गार्लिक पेस्ट 3 टेबल स्पून, 1 कप ऑयल। चिकन कढ़ाई के लिए सबसे पहले एक पैन में हम चिकन डालेंगे, उसके साथ ही ऑयल शामिल करेंगे, जिंजर गार्लिक पेस्ट भी ऐड कर देंगे। कोई देर तक हम चिकन को चलाएंगे, उसके बाद हम 5 से 6 मिनट के लिए कवर करके पकाएंगे। चिकन को हमने 5 से 6 मिनट कवर करके पकाया। अब हम टमाटर रखेंगे इसमें। ये सारे टमाटर हमने चिकन में रख दिए हैं। अब हम इसको कवर करके इतनी देर तक पकाएंगे कि टमाटर नरम हो जाए और इनका छिलका बआसानी उतर जाए। ये देखें टमाटर नरम हो गए। अब हम इसका छिलका अलग कर देंगे। बहुत इजीली जो है टमाटर का छिलका अलग हो जाता है। ये देखें सारे टमाटरों का हमने छिलका अलग कर दिया है। अब हम इसमें मसाले शामिल करेंगे, कुछ देर तक इसको चलाएंगे। अब हम चिकन में कुटी हुई काली मिर्चें, गरम मसाला पिसा हुआ, लाल मिर्चें पिसी हुई और नमक शामिल कर देंगे। इसके बाद हम मज़ीद इसको कुछ देर तक कवर करके पकाएंगे। अब हम चिकन को कवर करके इतनी देर तक पकाएंगे कि टमाटर बिल्कुल इसमें घुल जाए, चिकन गल जाए और उसके बाद जो है जब ये बुनाई के करीब कढ़ाई होगी तो हम इसमें हरी मिर्चें शामिल करेंगे। ये देखें चिकन तकरीबन गल चुकी है, टमाटर भी बिल्कुल अच्छी तरीके से गल गए। अब हम इसमें हरी मिर्चें डालेंगे। हरी मिर्चों को हमने बीच में से कट लगा लिया है। अच्छी तरीके से कुछ देर तक भूनेंगे चिकन को। ये देखें चिकन अच्छी तरीके से भून चुकी है, ऑयल ऊपर आ गया है। अब हम कढ़ाई को डिश आउट कर लेंगे। चिकन कढ़ाई को हमने डिश आउट कर लिया है। बहुत ही मज़ेदार कढ़ाई तैयार है। उम्मीद है आपको चिकन कढ़ाई की रेसिपी ये ज़रूर पसंद आएगी। ट्राई एंड एंजॉय दिस रेसिपी। इसी के साथ इजाज़त दें। कीप वॉचिंग एंड सब्सक्राइब माई चैनल टू गेट मोर न्यू रेसिपीज़। टिल देन अल्लाह हाफिज़।